हाल षष्ठी की कथा। प्राचीन काल में एक गर्भवती ग्वालिन के प्रसव का समय समीप था। उसे प्रसव पीड़ा होने लगी थी। उसका दही मक्खन बेचने के लिए रखा हुआ था। वह सोचने लगी, यदि बालक ने जन्म ले लिया तो दही मक्खन बिक नहीं पाएगा। यह सोचकर वह उठी और सिर पर दही मक्खन की मटकी रख कर बेचने चल दी। चलते चलते उसकी प्रसव पीड़ा बढ़ गई। वह बन बेरी की झाड़ी की ओट में बैठ गई। उसने एक पुत्र को जन्म दिया। हल्लड़ ग्वालिन ने बालक को कपड़े में लपेट वहीं लिटा दिया और स्वयं मटकियां उठाकर आगे बढ़ गई। उस दिन हल छठी थी। यद्यपि उसका दूध व मक्खन गाय भैंस का मिला जुला था, पर उसने बेचते समय यही बताया कि यह केवल भैंस का है, इसलिए उसका दूध दही बिक गया। जहाँ ग्वालिन के बच्चे को छिपाया था, वहाँ एक किसान हल चला रहा था। उसके बैल बिदक कर खेत की मेड़ पर जा चढ़े। हल की नोक बच्चे के पेट से टकरा जाने से बच्चे का पेट फट गया। किसान ने तत्काल बनबेरी के कांटों से बच्चे के पेट में टांके लगा कर उसे वहीं पड़ा रहने दिया। ग्वालिन ने लौट कर बच्चे को मृत पाया। ग्वालिन ने सोचा, यह मेरे पाप का फल है। मैंने आज हल छठ के दिन व्रत करने की वाली अनेक स्त्रियों को गाय का दूध दही बेचकर उसका व्रत भंग किया है। उसी का मुझे दंड मिला है कि मेरा बच्चा मर गया। उसने सोचा कि मुझे लौटकर अपना पाप स्वीकार कर प्रायश्चित करना चाहिए। वह लौटकर वहां आई जहां उसने दूध दही बेचा था। उसने गली मोहल्ले में घूम घूम कर अपने दूध दही का सारा रहस्य जोर जोर से आवाज लगाकर प्रकट किया। यह सुनकर स्त्रियों ने अपना धर्म रक्षा बचान के विचार से उसे आशीष दी। जब वह वापस उसी खेत में पहुंची तो उसे उसका पुत्र जीवित अवस्था में मिला। उसी दिन से ग्वालिन ने अपाप छिपाने के लिए कभी झूठ न बोलने का प्रण लिया। जय हो श्री बलराम जी महाराज की जय। श्री कृष्ण भगवान की। पूजन के कथा सुनने के बाद प्रार्थना करनी चाहिए श्री शेषनाग भगवान से, कान्हा जी के बड़े भैया से। गंगा के दारे पूर कुशा वर्ते, विलव के नील पर्वते, स्नान तवा कनखले, देवी हरम गंधवती पतिम, ललिते सुभगे देवी सुख सौभाग्यदायिनी, अनंतम देहि सौभाग्यम महाम तुभ्यम नमो नमः। हे देवी, आपने गंगा के दार, कुशावर्त, विलवक, नील पर्वत और कनखल तीर्थ में स्नान करके भगवान शंकर को पति रूप में प्राप्त किया है। सुख और सौभाग्य देने वाली ललिता देवी, आपको बारंबार नमस्कार है। आप मुझे अचल सुहाग दीजिए। जय हो श्री कृष्ण भगवान की जय हो, देव नंदन की जय हो।